अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे साथ लाट में ज़बरदस्त किस्म का काफ़ी मेकर आया है। ज़नूशी इसका ब्रांडिंग नेम है और ये चीज़ें ज़्यादातर यूके वगैरह के लिए बना देते हैं। आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह देख सकते हैं। ये ज़्यादातर चीज़ें जो है यूके वगैरह के लिए बना देता है। इंतहाई अच्छी क्वालिटी का है, ज़बरदस्त डिज़ाइन और इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है मुख्तलिफ़ कंट्री में होता है। आप इसके जो है चेक कर सकते हैं। हांगकॉन्ग वगैरह में भी इसकी जो है आउटलेट है और मुख्तलिफ़ जगहों पे और भी है, लेकिन स्पेशली जो है यूके के लिए बना देता है। इंतहाई अच्छी क्वालिटी की चीज़ें बना देता है। आप इसके जो है लुकिंग वगैरह देख सकते हैं और सबसे अच्छी बात है कि इसका बॉडी स्टेनलेस स्टील का है और इसके साथ जो है इस तरह के अटैचमेंट आते हैं। इस तरह इसका ये अटैचमेंट है, दूसरा इसका ये अटैचमेंट है, दूसरा इसके साथ जो है स्टील वाला अटैचमेंट आता है। इसका जो है ये मिल्क फिल्टर है, इस जगह से आप डाल सकते हो और ये जो है प्रेशर के लिए आप इसको जो है इस जगह से आप प्रेशर दे सकते हो। इंतहाई अच्छी क्वालिटी का है, ज़बरदस्त डिज़ाइन, मेट फिनिशिंग और एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्वालिटी है। और इसका जो है बुकलेट वगैरह जिसके ज़रिए आप उसको जो है रीड कर सकते हैं, इसका यूज़र मैनुअल बुक है। बाकी आती है इसके स्पेसिफिकेशन की तरफ। ये 800 वाट का आता है, 800 वाट का आता है। 0.24 लीटर इसका जो है 4 कप कैपेसिटी है, 3.5 बार का आता है और बाकी स्पेसिफिकेशन इसके आप देख सकते हैं। इंतहाई अच्छी क्वालिटी का है, ज़बरदस्त डिज़ाइन, मेट फिनिशिंग और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसकी क्वालिटी है। किसी भाई बहन को ये ऑर्डर करना है तो ये बिल्कुल लिमिटेड स्टॉक है, इसको जल्दी ऑर्डर कर ले। अगर किसी भाई बहन को अच्छी क्वालिटी का प्राइस और कम प्राइस में चाहिए तो ये चीज़ हरगिज़ मिस ना कीजिएगा। इसे ऑनलाइन हासिल करने के लिए हमारे जो नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।